हेलो हाय नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ आपका चिन्मय। मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ हमारे घर के पास कितने ज़ोर से बारिश हो रही है। आप देखिए चित्रलेखा दीदी से। तो चलो देखते हैं बाहर का व्यू। तो ये यहाँ पे एक छोटा सा स्विमिंग पूल हो गया है एंड यहाँ पे हम जंप कर सकते हैं, मज़ा आता है बहुत ज़्यादा। तो ये है बाहर का व्यू। तो हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था इस बारिश में खेलने के लिए, बट अभी हम क्या करेंगे वो चिन्मय बताएगा। हाँ, हमें तो कुछ खाने के लिए मूड होता, कुछ गरम गरम सा। तो हम आज बनाएंगे एक रेसिपी, उसका नाम है सूप और कॉर्न वाला। हम दुकान से लाए हैं ये रेडीमेड सूप्स, तो चलो बनाते हैं। चलिए, तो हम अभी घर के अंदर आ चुके हैं बनाने के लिए, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं चिन्मय गाजर को अच्छे से छील रहा है ताकि हम इसको अच्छे से बॉईल कर सके। तो देखते रहिए आगे क्या होता है। अभी चिन्मय सर का कटिंग स्टार्ट हो गया है, तो आप देख सकते हैं। हम इतने बड़े बड़े स्लाइसेस नहीं काटेंगे, हम इसको छोटा कर देंगे, जैसे कि ये छोटे छोटे करने में ही मजा आता है ना। सूप का तो मज़ा उसमें ही है। चिन्मय सर को तो और टाइम लगेगा, हम इसको फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। सबको गाजर खानी चाहिए, इसमें प्रोटीन होता है। हाँ, विटामिन सी होता है, विटामिन सी होता है, विटामिन ए होता है। हट मैं नहीं जानती, सॉरी मुझसे गलती होगी। विटामिन सी नहीं होता है, ए होता है। चलो देख लेते हैं इस चिन्मय का कितना हुआ है। चिन्मय तूने अभी तक इतना सा किया है? हाँ, मैंने किया है। तो क्या हुआ? कैप्सिकम में विटामिन ई होता है दोस्तों। नहीं, आयरन होता है। आयरन एक मिनरल है और सारे ग्रीन वेजिटेबल्स में आयरन ही होता है। ओह माय गॉड, क्या दिमाग है इसका। तो हमारे पास थोड़ी सी कैप्सिकम बची थी, तो हमने इतना ही काटा है। और सूप में ज़्यादा भी वेजिटेबल्स नहीं लगता, क्योंकि उसके अंदर ही वेजिटेबल्स होता है, क्योंकि वो रेडीमेड सूप का है। तो मैं लेके आ गई हूँ ये सारे लहसुन। तो अभी चिन्मय सर इनको काटने वाले हैं। आ जाओ मास्टर शेफ। हाँ, आ गया। ये देख सकते हैं ये कितना कष्ट काम कर रहा है। What is this? लहसुन कहाँ से लाई तू? मैं यहाँ से लाई थी। हाँ, टोकरी से। तो ये काट रहा है वेजिटेबल्स चिन्मय। आए, कट गई है अभी वेजिटेबल्स, बट थोड़ी सी है अभी। 3 लहसुन है और काटने के लिए। हेलो, आप देख सकते हैं मैं कढ़ाई लगा रहा हूँ यहाँ पे गैस पर, और इसमें हम बनाने वाले हैं अपना सूप। तो इसमें हम डालेंगे पानी। तो अब देख सकते हैं ये अभी पानी जाने वाला है। ये कढ़ाई में 300 ml वाला पानी हमने डाला है इसमें। तो अभी हमने पहले मटर डाल दिया है, आप देख सकते हैं। मटर डाल दिया है, फिर उसके बाद सारे वेजिटेबल्स जाएंगी। आप देख सकते हैं मैं वेजिटेबल्स डाल रहा हूँ। सूप में अभी वेजिटेबल्स पड़ी है। सूप अभी भी मस्त दिख रहा है। उसके बाद हम डालेंगे रेडीमेड सूप, जो कि रखा है हमारे चित्रलेखा ने। तो ये है हमारे रेडीमेड सूप, जिसको हम अभी बनाने वाले हैं। अब हम बनाने वाले हैं हमारे इसकी सीक्रेट मसाले। अब देखिए,
तो मैं अभी इसको मिक्स कर रही हूँ। अब देख सकते हैं कैसे मिक्स कर रही थी मैं। तो ये इंग्रेडिएंट्स हैं, आप देख ही सकते होंगे। हाँ, ये है जो सूप वाला मसाला, और ये मिर्ची वाला, ये नमक है, और ये हल्दी है, आप देख ही सकते हैं। और ये छोटा छोटा मस्टर्ड ऑयल। तो अभी मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। इसमें सारे मसाले जो है हमने डाल दिए हैं। अभी मैं मिक्स कर रही हूँ इसको। हम दोनों को बहुत ज़ोर से भूख लग रही थी, तो हम अभी खा रहे हैं। चीयर्स, टोस्ट। अच्छा है। तो अभी हम इसमें ऐड करने वाले हैं ये चाट मसाला। तो चलो ऐड करते हैं। तो ये देखिए, देखा आपने कैसा है ये। अब आप देख सकते हैं इसको, देखो ये है हमारा सूप। एंड मैं इसको टेस्ट करने वाली हूँ। टेस्टी है। तुम अभी टेस्ट करो, मैं भी थोड़ा टेस्ट कर लेता हूँ। टेस्टी है। ओके, बाय।